नमस्कार दर्शक बंधु मु रोहित स्वागत जनाऊँ मो चैनल को पाखर था बेल आइकन को प्रेस कर दिंतु नुआ दर्शक बंधु मैंने सब्सक्राइब कर दिंतु कारण यही प्रकार वीडियो मु अपलोड कले आपन को सागे सागे नोटिफिकेशन जीव देखो यहाँ मो फार्म यहाँ मोर गोटे गुजरी फिमेलटा देखु बर्तमान संध्या समय चरा सारिक आसिक दाना खाई सारे गहम देखु देखुन तो फार्म देखु এটা আমার ফার্ম बर्तमान समस्ते गर्भ अच्छा फल जाइए छोट छुआ छाड़ दे गाई अच्छी छुआ दे देखो ब्रीडर सिरोही ब्रीडर ये ब्रीडर सहित समस्ते क्रॉस होती देखो संध्या समय है लाइटा से आसुनी देखो गाई और बाछुरी जन्म कर डाला ठीक है वीडियो केमती लगा कमेंट करेंगे आउ लाइक करेंगे धन्यवाद वीडियो देखि।